गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, होप यू ऑल आर वेल एट होम एंड डूइंग योर स्टडीज़ रेगुलरली। नाउ एज यू नो, इन आवर प्रीवियस क्लास वी हैड कम्प्लीटेड ऑल द मैथड्स ऑफ द सेपरेशन ऑफ सॉलिड एंड सॉलिड्स। नाउ इन टूडेज क्लास वी आर गोइंग टू डिस्कस द अदर मैथड्स और द मैथड्स विच आर यूज टू सेपरेट सॉल्युबल सॉलिड्स फ्रॉम लिक्विड और इनसॉल्युबल सॉलिड्स फ्रॉम liquid. There are two types of solution. First is miscible solution and second is immiscible solution. Miscible means hota hai mix hona. The miscible solutions are those solutions in which the compound which is added to the solution or the liquid is completely dissolved in the liquid and we can't recognize or we can't differentiate the solute and the solvent. This type of solution is known as miscible liquids. Means ऐसा liquid जिसमें जब हम कोई भी compound किसी liquid में मिलाते हैं और जब उसको हिलाते हैं और वो पूरी तरह से mix हो जाता है और हम ये नहीं पता लगा सकते कि हमने क्या मिलाया था, वो एक clear solution बन जाता है। जैसे आप example लिख सकते हैं salt solution का। salt solution में when you add salt or a sugar in a water after some time or after stirring you can't recognize what is added in the solution. So this type of solutions are known as miscible solution. Up, how can we separate this compounds from the liquids? So there are two methods of separating this compound from the liquid. First is evaporation. Evaporation means evaporate होना, उड़ना, ठीक है। तो the evaporation is the process in which a liquid changes into gaseous form on heating and this process is known as evaporation. You can see in this slide or you can see in the diagram, we can take the beaker. In the beaker we will take the water solution and after some time we'll add small amount of salt. When we add salt after stirring we got the clear solution of water. हमको water का clear solution मिल जाएगा। Then हम वो जो water का solution हमारे पास है उसको हम एक glass के beaker में लेंगे and we'll heat that beaker. When we heat that beaker after some time all the waters changes its phase. कौन सी phase होगी? जैसे हमने heating किया तो जो liquid phase थी वो किसके अंदर change हो जाएगी? Gaseous form के अंदर change हो जाएगी and this process is known as evaporation. After evaporating all the water we'll get the salt again in the beaker in the solid form. We will scratch that solid and taken it into the other beaker. So this process is known as evaporation. You can easily understand this by seeing the diagram. So this is the process of evaporation. Second process is crystallization. Crystallization का means होता है crystals. Crystals मतलब shining molecules or shiny solid particle. It is simply the process by which will separate a pure solid in the form of its crystals from a saturated solution. Saturated solution means as a solution or miscible solution. Saturated solution is also known as miscible solution. Saturated solution as a solution होगा जिसमें कोई भी impurities mix नहीं होगी, तो ऐसे solution को हम बोलते हैं saturated solution. और वो solution जिसमें हम किसी भी solid को तब तक mix करते रहेंगे जब तक वो mix होना बंद नहीं कर देता है. एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ पे वो जो कंपाउंड जिसको हम मिक्स कर रहे हैं वो उस सॉल्यूशन के अंदर मिक्स होना बंद कर देता है, तो इस सॉल्यूशन को हम बोलते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन. इसके अपोजिट होता है अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन. अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन जिसके अंदर जब हम कंपाउंड को मिक्स कर रहे हैं तो वो उसके अंदर ऐड नहीं होगा, उसके अंदर डिसॉल्व नहीं होगा. तो क्रिस्टलाइजेशन ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम किसी भी प्योर कंपाउंड को उसके क्रिस्टल्स के अंदर चेंज कर सकते हैं उसके सैचुरेटेड सॉल्यूशन में. नाउ प्लीज सी द पिक्चर एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड. विल टेक
अब बीकर हमने एक बीकर लिया, उसके अंदर हमने शुगर का सॉल्यूशन डाला, ठीक है, उसके अंदर हमने शुगर लिया, विल स्टीर दैट, हम उसको हिलाएंगे, आफ्टर सम टाइम विल सी, एक ऐसा पॉइंट आएगा कि जो शुगर हमने उस अमाउंट में डाली है, जितना वाटर हमने लिया है, जस्ट टेक 10 ml ऑफ वाटर, हमने 10 ml ऑफ वाटर मिलाया है, उसमें हम तब तक शुगर डालते जाएंगे जब तक वो शुगर उसमें डिसॉल्व हो रहा है। एक पॉइंट ऐसा आएगा जब उसमें वो जो शुगर है वो क्या होगा, डिजॉल्व होना बंद कर देगा, तो दैट पॉइंट और दैट टाइम जो सॉल्यूशन होगा वो कौन सा सॉल्यूशन कहलाएगा, आपका सैचुरेटेड सॉल्यूशन। देन विल स्टॉप टू ऐड द शुगर, हम शुगर को ऐड करना बंद करेंगे, हम उस शुगर को जो शुगर का सॉल्यूशन हमने बनाया उसको हम एक बीकर में रहेंगे, विल हीट दैट बीकर, हम उस बीकर को हीट करेंगे, आफ्टर सम टाइम विल सी all the water evaporates and will get the crystals of sugar in the glass ball, हमको जो glass ball है उसके अंदर हम sugar के shiny crystals मिलेंगे, क्यों, क्योंकि heating से जो सारा water है वो क्या हो गया, evaporate हो गया, and then we scratch that crystals and collect it into the other glass ball, so this process is known as crystallization. Now we'll go to the separation of insoluble solids from liquid. Insoluble solids के लिए सबसे पहले we have to know what do you mean by immiscible liquids. Immiscible liquids are those liquids in which when we add solute in the solvent, it does not dissolve in it. It the sediment in the bottom or moves in the solution. ठीक है, इमिसिबल लिक्विड्स कौन से होंगे, वो लिक्विड्स जिस जब हम किसी भी कंपाउंड को किसी भी लिक्विड के अंदर मिक्स करेंगे तो वो उसके अंदर पूरी तरह से डिसॉल्व नहीं होंगे, या तो वो बॉटम में जाके सेटल डाउन हो जाएंगे या फिर सॉल्यूशन के अंदर ही मूव करते रहेंगे, तो दिस टाइप ऑफ सॉल्यूशंस आर नॉन एज इमिसिबल सॉलिड्स। तो हाउ वी सेपरेट दिस, तो वी आर यूजिंग द मैथड, द फर्स्ट मैथड इज फिल्ट्रेशन मैथड, फिल्ट्रेशन मतलब फिल्टर करना, तो इट इज़ द प्रोसेस ऑफ सेपरेटिंग इनसॉल्युबल सॉलिड्स फ्रॉम अ लिक्विड यूजिंग फिल्टर पेपर और अ मुस्लिन क्लोथ। मुस्लिन क्लोथ इज अ वेरी फाइन क्लोथ इन विच वेरी फाइन पोर्स आर प्रेजेंट, ठीक है, उसको हम बोलते हैं मुस्लिन क्लोथ। तो ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर जो कंपाउंड डिसॉल्व नहीं हुआ है उसको हमने, अगर हमको लिक्विड में से सेपरेट आउट करना है तो हम एक फिल्टर पेपर लेंगे या कोई पतला सा कपड़ा लेंगे जिसके अंदर से लिक्विड अलग हो जाएगा और जो सॉलिड हमने डिसॉल्व किया था वो अलग हो जाएगा। यू कैन सी द डायग्राम, उसके अंदर आपने देखा है हमने सबसे पहले कंपाउंड लिया था जैसे वाटर लिया था, उसके अंदर हमने सैंड मिलाई थी, तो जब हमने उसको स्टीर किया तो सैंड से वो क्या हो गया था, जो आपका बॉटम में खट्टी हो गई थी, अब वी फाइंड द सैंड बैक अप, को सैंड वापस चाहिए, तो उसके लिए हमने क्या किया, एक फनल लिया, उस फनल के अंदर हमने फिल्टर पेपर बिछाया, फिल्टर पेपर एक तरह का पेपर होता है जो कि बहुत ही पतला होता है, उसमें बहुत ही फाइन फाइन पोर होते हैं, लिक्विड उसमें से इजीली पास हो सकता है, वो पेपर बिछाने के बाद हमने लिक्विड को उसके अंदर डाला, जब हमने लिक्विड को उसके अंदर डाला तो लिक्विड फनल से नीचे बीकर के अंदर जो ब्लू कलर का आपको दिख रहा है वो इकट्ठा हो गया और जो मड आपको ऊपर सॉलिड दिख रही है ब्राउन कलर की, वो मड क्या हो जाएगी, ऊपर ही रह जाएगी। तो इस तरह से हम जो सॉलिड लिक्विड के अंदर जो सॉलिड नहीं घुला उसको उस लिक्विड में से अलग कर लेंगे, तो दिस प्रोसेस इज नॉन एज फिल्ट्रेशन प्रोसेस। नेक्स्ट प्रोसेस इज लोडिंग प्रोसेस, लोडिंग का मीन्स होता है हैवी होना, तो लोडिंग इज द प्रोसेस इन विच हैवी पार्टिकल्स सेटल डाउन एट द बॉटम ऑफ द कंटेनर एंड वाटर कम्स अप, ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर हम जो भी कंपाउंड डालते हैं तो वो कंपाउंड जो होगा वो क्या होगा, हैवी होगा, ड्यू टू देयर हैवीनेस, हैवीनेस होने की वजह से वो वाटर में नीचे सेटल डाउन हो जाएगा और जो वाटर है वो ऊपर का ऊपर ही रहेगा, जब हम उसको सेपरेट आउट करेंगे तो वो जो वाटर हैवी था वो नीचे ही सेटल रहेगा और वाटर हम उसके ऊपर से निकाल लेंगे और वाटर को हम सेपरेट आउट कर लेंगे। एलम ऐसा केमिकल है जिसको हम हिंदी में फिटकरी भी कहते हैं, तो एलम इज अ सब्सटेंस विच इज़ यूज ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ लोडिंग, लोडिंग के प्रोसेस में हम एलम का यूज़ करते हैं। हम एक मड का वाटर लेंगे या हम कोई भी टैप वाटर ले लेते हैं, वो थोड़ा सा डर्टी है, वो थोड़ा सा ब्राउन कलर का, यू कैन सी इन द एग्जाम्पल, यू कैन सी इन द डायग्राम, जो एलम है एलम इज ऑफ
पिंक कलर आपको रेड कलर का या पिंक कलर का दिख रहा है, हमने मड वाटर के अंदर एलम डाल दिया। एज सुन एज द एलम डिजॉल्व इन द वाटर, जो भी एलम है उस वाटर के अंदर डिजॉल्व होगी, तो वह कह रही है जो एलम पार्टिकल्स है वो मड के सारे पार्टिकल्स के साथ अटैच हो जाएगी, मड के सारे पार्टिकल्स को नीचे सेटल डाउन कर देगी और जो हमारा ऊपर का जो वाटर है अपर वाटर है वो आपको क्लियर दिखाई देगा, जैसा कि आपको सेकेंड वाले बीकर में दिख रहा है। जो पूरा मडी वाटर है वो एलम की वजह से हैवी होकर क्या हो गया, नीचे सेटल डाउन हो गया और जो क्लियर वाटर था वो ऊपर रह गया। आफ्टर दैट वी विल सेपरेट इट with the help of filtration method. So this is known as loading process. Now the next process is known as centrifugation method. Centrifugation is a technique which is used for the separation of particles from a solution according to their size, shape, density, viscosity of the medium and rotor speed. Okay. In this the particles are suspended in liquid medium and placed in a centrifuge tube. The tube is this then placed in a rotor and spun at a defined speed. After completing this process, we'll get the solid particles separate out from the liquid one. It is simply the matter you can also see at your होम। आपने मिक्सचर देखा होगा, मिक्सचर में आपने घर पे देखा होगा कि मम्मा जो होती है वो मलाई निकालते हैं ना, मलाई जो दूध के अंदर से सॉलिड फॉर्म होता है, क्रीम जिसको हम बोलते हैं, जब हम उसको मिक्सी में डालते हैं एंड यू स्टार्ट द मिक्सचर, आफ्टर कंप्लीटिंग जो मिक्सी में क्या होगा, जब हमने वो कंपाउंड डाला, वो सॉलिड फॉर्म डाला, तो बहुत ही हाई स्पीड से घूमता है। जब वो वेरी हाई स्पीड से घूमता है तो हाई स्पीड से घूमने की वजह से जो सॉलिड पार्टिकल्स हैं वो अलग हो जाते हैं और जो लिक्विड पार्टिकल्स से वो अलग सेपरेट आउट हो जाते हैं। तो सेंट्रीफ्यूगेशन जो है वो सेंट्रीफ्यूज करके मशीन होती है, उस मशीन की हेल्प से हम सॉलिड को लिक्विड में से अलग कर सकते हैं। तो दिस प्रोसेस इज नोन एज सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस। एज वी हैव कंप्लीटेड ऑल द मेथड्स टू सेपरेट आउट द कंपाउंड्स फ्रॉम ईच अदर, नाउ द नेक्स्ट इज सब्लिमेशन। सब्लिमेशन इज द प्रोसेस इन विच सॉलिड directly changes into gaseous state on heating, and this process is known as sublimation. Means इसमें जो liquid state है वो नहीं आएगी, जो भी solid है वो directly किसके अंदर change हो जाएगा, आपकी gaseous state के अंदर change हो जाएगा on heating. इसका easiest example you can see at your home. आप जो naphthalene की balls use करते हैं, naphthalene की balls आप use करते हैं तो आपने देखा होगा, आप जब naphthalene की balls रखते हैं, after some days naphthalene की balls छोटी होती है and थोड़े दिन बाद वो अपने आप गायब हो जाती है, तो उसमें वो कभी भी पिघलती नहीं, melt नहीं होती, उसमें कोई liquid state नहीं आता है। तो दिस इस कंपाउंड जो नेफ्थलीन बॉल होती है वो क्या होती है, सबलाइम होती है। तो ऐसा जो प्रोसेस होता है जिसके अंदर सॉलिड किसके अंदर डायरेक्ट गैशियस फॉर्म के अंदर चेंज हो रही है, उसको हम बोलेंगे सबलिमेशन। नाउ हियर वी आर कंप्लीटेड अवर थर्ड चैप्टर्स, वी हैड कंप्लीटेड ऑल द टॉपिक्स, सो प्लीज कीप रीडिंग एट होम स्टूडेंट्स। आई होप यू ऑल आर गेटिंग योर बुक्स, प्लीज रीड एट योर होम। थैंक यू, बाय बच्चों, स्टे एट होम, स्टे सेफ, कीप रीडिंग।